In this session, today we are going to discuss vector. First, what is vector? In physical quantities, that means vector is a topic that is related to physics and mathematics both. But vector, that is according to physical quantity. If we define according to physical quantity, there are two types of quantities that is defined. One type is scalar and the other one is vector. And physical quantity के अनुसार दो तरह की quantities हम लोग basically पढ़ते हैं, एक scalar quantity और दूसरा vector quantity. Scalar quantity क्या है? Those quantities which have only magnitude, that means it should have a constant value, it should have a constant value, some specific value, that means a numerical value, जिसका value जो है वो defined constant. As for example, suppose we are saying mass 10. Suppose that means mass 10 kg. 10 is the numerical value. ये constant value है. That means जो भी ऐसा quantity जिसका value जो है वो specifically defined है, particular कि हाँ इसका value जो है वो 10 ही होगा, ठीक है? But the other quantity, that is vector quantity is that in which these quantities have magnitude as well as direction, जिसमें दोनों हैं, magnitude भी और direction भी. That means magnitude यानी इसका कुछ specific value हो और direction भी defined हो कि वो किस direction में specific यानी है. That means suppose as we take example, अगर कोई example ले velocity, that means 10 meter per second. Suppose this one is the velocity of something 10 meter per second. 10 that is scalar value. उसका numerical जो constant value है वो defined है and velocity that is meter per second, that means it will denote a direction. ये 10 meter per second किस direction में है, that means swing something right or left, up or down, यानी कोई भी एक direction जो है, कोई भी एक दिशा जो है वो defined होना चाहिए particular. Scalar quantity में क्या है, एक उसका सिर्फ specific value हो, एक constant value हो, but vector quantity में दोनों होने चाहिए, उसका directions भी और magnitude. इस तरह से हम लोग वेक्टर को डिनोट करते हैं, डिनोटेड बाय किसी भी अल्फाबेट के ऑन द एरो ऑन द हेड देयर शुड बी अ एरो. किसी भी अल्फाबेट के अगर हेड पे माथे पे एक एरो का सिंबल देते हैं, दैट मींस अ नोटेशन ऑफ वेक्टर, यानी वेक्टर को हम लोग डिनोट ऐसे करेंगे. सपोज अकॉर्डिंग टू प्लेन अगर हम कंसीडर करते हैं, सपोज वेक्टर इज अ थ्री डायमेंशनल ग्रुप, दैट इज 3D, एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस, जेड एक्सिस, कंपोनेंट ऑफ एक्स इज आई, वाई दैट इज जी. अगर किसी भी वेक्टर्स का इक्वेशन हम लोग लिखें तो वो कैसे लिखा जाएगा? कोऑर्डिनेट एक्सिस मल्टीप्लाई विद इट्स यूनिट कंपोनेंट प्लस अगेन कोऑर्डिनेट एक्सिस मल्टीप्लाई विद यूनिट कंपोनेंट्स. दिस ये जो है किसी भी वेक्टर्स को लिखने का एक तरीका है, दैट इज हाउ टू रिप्रेजेंट अ वेक्टर. अगर वेक्टर आर जो है वो रिप्रेजेंटेशन है किसी एक वेक्टर के लिए, उसका इक्वेशन जो है वो थ्री डायमेंशनल फॉर्म में, यानी एक्स आई प्लस वाई जे प्लस जेड के. आई जो है वो क्या है? यूनिट कॉम्पोनेंट. अगर हम लोग आई जे और के इसके बारे में बात करें तो दिस वन इज यूनिट कंपोनेंट, ये यूनिट कंपोनेंट है जिसका मैग्नीट्यूड जो है वो यूनिटी होगा. अगर इस वेक्टर्स का हम लोग मैग्नीट्यूड यानी जो हम लोग मैथमेटिक्स में मॉड करते हैं, हियर इट इज नोन एज मैग्नीट्यूड. अगर किसी भी वेक्टर्स का मैग्नीट्यूड फाइंड आउट करते हैं, दैट मींस मैग्नीट्यूड क्या होगा? जो भी हमारा यहां पे कोऑर्डिनेट एक्सिस है यानी एक्स वाई और जेड, इसका अंडर रूट स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर प्लस. Today we will discuss the types of product of vectors. How many types of product of vectors? Basically, we study. हम लोग इसमें दो तरह के vectors पढ़ते हैं. एक first one that is dot product and the other name that is also known as scalar product. पहला dot product और scalar product. Second one is cross product as well as it is also known as vector product. Cross product, yeah, vector. And one that is the exceptional case, one is triple vector, that is the application of that is cross vector, triple product. Okay, these three types of vector we will study. Basically n vectors, how to product two or three vectors at a time. किस तरह से हम लोग दो वेक्टर, तीन वेक्टर को एक साथ आपस में
कंप्यूटेशन करेंगे, उसके लिए यहाँ पर हम लोग तरीका देखेंगे। एक है टाइप्स हमारा डॉट प्रोडक्ट, दूसरा क्रॉस प्रोडक्ट और एक ट्रिपल प्रोडक्ट। सबसे पहले हम लोग डॉट प्रोडक्ट की बात करते हैं। डॉट एज द नेम सिग्निफाइज दैट इज डॉट प्रोडक्ट। डॉट प्रोडक्ट क्या है कि इफ देयर आर टू वेक्टर्स वेक्टर ए वेक्टर बी इन बिटवीन देम दोनों के बीच में वी विल ऑलवेज यूज अ सिंबल डॉट। एक डॉट का सिंबल यूज करेंगे, देन वी विल यूज द फार्मूला दैट इज प्रोडक्ट ऑफ देयर मैग्नीट्यूड दैट इज मैग्नीट्यूड ऑफ ए इनटू मैग्नीट्यूड ऑफ बी इनटू कॉस थीटा। दिस वन इज वन रूट। एंड इफ वी हैव टू फाइंड एंगल, अगर हम लोगों को एंगल पता करना है किसी दो वेक्टर्स का, देन कॉस थीटा इज इक्वल टू वेक्टर ए डॉट वेक्टर बी डिवाइडेड बाय मैग्नीट्यूड ऑफ वेक्टर ए इनटू मैग्नीट्यूड ऑफ हम लोग एंगल को कर सकते हैं। अगर नॉर्मली के डॉट बी निकालना हो उसके लिए हम लोग डेरिवेटिव करेंगे और अगर एंगल फाइंड आउट करना